हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज रिव्यू होने वाला है फन फाइन का चाट पापड़ी स्नैक। तो आपको याद ही होगा, बचपन में हम फन फ्लिप्स खाया करते थे जिसके छोटे छोटे पफ आते थे एंड वो 5 रुपए का इतना बड़ा पैकेट हुआ करता था। उसी तरह ये फन फाइन भी है, तो इसका शायद ये नया वेरिएंट है चाट पापड़ी। तो अब उसको रिव्यू करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको प्लेट में निकाल लिया है एंड मुझे इसकी क्वांटिटी ठीक ठाक लग रही है। 5 रुपए के हिसाब से तो अच्छे ही हैं और इसका शेप भी कितना यूनिक है। एंड जब मैंने इसको टेस्ट किया ना, इट वॉज एक्चुअली रियली रियली गुड। मतलब इसका टेस्ट खट्टा मीठा स्पाइसी बहुत अच्छा लगा था, मसाले के साथ एकदम मज़ेदार फ्लेवर आ रहा था। मुझे तो लगता है ये बहुत ही अच्छा स्नैक है। इसको ढेर सारा लेकर ना कोई मूवी देखो तो मज़ा ही आ जाएगा। तो यार आप भी इसे ले सकते हो। मैं इसको 8 आउट ऑफ 10 दूंगी क्योंकि बहुत टेस्टी है। अब आप भी ट्राई करके बताना आपको कैसा लगा। चलो गाइज, बाय बाय।